तो ये है दोस्तों गोदरेज का एक डबल डोर का फ्रिज और इसमें कूलिंग का प्रॉब्लम था। ऊपर कूलिंग हल्की हो रही थी, नीचे बिल्कुल भी नहीं हो रही थी। तो मैंने इसका कूलिंग कॉइल चेक किया पूरा खोलकर, तो इसके आधे कूलिंग कॉइल पे आइस आ रहा है, आधे पे नहीं आ रहा है। मतलब इसमें गैस चार्जिंग करना पड़ेगी। और इसका स्टीनर मैंने देखा जहाँ पे कैपिलरी लगी होती है वहां से लीकेज बता रहा था, ऑयल बता रहा है। वहाँ दिखाएंगे, ये देखिए कैसा ऑयल आ रहा है इसमें। तो यहाँ से लीकेज है, इसकी पूरी गैस चार्जिंग हमें करनी पड़ेगी। गैस चार्जिंग करने के बाद ही ये सक्सेसफुल होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा